हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ मज़े में होंगे। दोस्तों, एक गाड़ी है ऑल्टो 800। इसमें एक आवाज़ आ रहा है। आवाज़ गाड़ी चलाने में या उठाने में, रिवर्स में या फर्स्ट में उठाते अंदर एकदम वाइब्रेशन आता है, खड़खड़ खड़खड़ एकदम वाइब्रेशन आ रहा है। हमारे टेक्नीशियन ने बाकी मतलब सस्पेंशन की सारी चीज़ें चेक कर ली है, फिर भी उससे पूछेंगे उसने क्या क्या किया है, ठीक है। और उसके बाद हम चेक करेंगे गाड़ी उठा के क्या मिलता है गाड़ी में। सस्पेंशन नॉइज़ है, चेक करते हैं गाड़ी को। अली, इसमें अपन ने क्या किया अभी तक? इसमें ए माउंट, बी माउंट, सी माउंट तीनों डल गया है। नॉइज आ रहा है अभी भी। सस्पेंशन का कुछ किया? सस्पेंशन में सारा सस्पेंशन हुआ है, लोराम डाल दिए है और शॉकअप डल गया है, बैलेंस और बूस्ट डल गया है। मतलब उसमें कुछ मतलब अभी सस्पेंशन में कुछ दिख रहा नहीं है कुछ इशू हो? सस्पेंशन सारा हो गया, सस्पेंशन का काम। ठीक है। ये आवाज है। ये आवाज है। ढर्र करके वाइब्रेशन सा फील होता है ना, वही आवाज है। अली, दिखा हमारे भाइयों को क्या क्या है इशू, उसमें क्या क्या इशू दिखा देना जरा, रैम पे लेके गाड़ी। ठीक है। सस्पेंशन का सारा काम किया हुआ है, इधर भी कुछ भी इशू नहीं है, देखने में कहीं से भी कुछ इशू दिखता नहीं है। किसी गुमान में भी नहीं आ सकता है प्रॉब्लम किस में हो सकता है। अरे दिखा जरा क्या क्या इशू है। हिला हिला हिला, ये इशू है। ऐसे हिलाने पे आ रहा है, लेकिन जब गाड़ी हम रन करते हैं, मतलब स्लो स्पीड में जब चल जाते हैं, तो ट्रर करके वाइब्रेशन इसमें मार रहा था। ऐसे छोटे छोटे फॉल्ट हैं जो समझ में नहीं आते, दिखने में तो सब ओके दिखता है, लेकिन अंदर रहते हैं फॉल्ट। हाँ तो भाई, अभी इसमें एक्सल हमने रिपेयर कर दिया है। रिपेयर होता है एक्सल, तो एक्सल रिपेयर कर दिया है। अभी गाड़ी चला के देखते हैं वो आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी नहीं आ रहा है वो। पहले एकदम खर्र करके एकदम ज़्यादा वाइब्रेशन आता था अंदर बॉडी में, अभी फील नहीं हो रहा है वो। पहले रिवर्स में भी डालते थे तब भी वो आवाज़ बहुत ज़्यादा आता था। कभी कभी ऐसे प्रॉब्लम रहते हैं जो आँख से देखने से नहीं मालूम पड़ते। थोड़ा हाथ लगा के, हिला के, डुला के देखना पड़ता है तो समझ में आता है हाँ इसमें प्रॉब्लम है। वैसे ही ये केस है। अभी तो कोई आवाज़ नहीं है। तो ये था छोटा सा लेकिन खतरनाक फॉल्ट जो जल्दी मिल रहा नहीं था, जिसमें हमारा टेक्नीशियन काफ़ी देर से परेशान था। ठीक है दोस्तों, तो मैंने सोचा ये ऐसा फॉल्ट है जो नॉर्मली आता नहीं है गाड़ियों में, तो इसके लिए भी एक वीडियो बना देते हैं। तो आपके पास भी अगर ऐसी कोई गाड़ी है तो आप एक्सेल भी चेक करना इस तरह के नॉइज़ के लिए, ठीक है।
वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। Yeah, you know his name, he's the automotive king, Lalan Sheikh, master of the engineering scene. With the skills and knowledge, he's teaching the game, from the mechanics to the parts